सिगरेट पीना कैसा है? आपका ऑप्शन है ए जायज़ है, बी गुनाह है, सी मकरूह है, डी सवाब है। आपका सही जवाब है सी मकरूह है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? आपका ऑप्शन है ए 2 बेटे थे, बी 3 बेटे थे, सी 4 बेटे थे, डी 5 बेटे थे। आपका सही जवाब है सी 4 बेटे थे। हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा गुनाह करने से बदल जाता है? आपका ऑप्शन है ए जुबान, बी आँख, सी चेहरा, डी दिल। आपका सही जवाब है डी दिल। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम किस चीज़ की पुजारी थे? आपका ऑप्शन है ए भूत की, बी सितारों की, सी सूरज की, डी आग की। आपका सही जवाब है बी सितारों की पुजारी थे। अल्लाह ताला किस इंसान को माफ़ नहीं करते हैं? आपका ऑप्शन है ए मुनाफिक को, बी शराबी को, सी रोज़ा ना रखने वाले को, डी गुनाह के बाद तौबा ना करने वाले को। आपका सही जवाब है डी गुनाह के बाद तौबा ना करने वाले को। खाना काबा में कितने भूत थे? आपका ऑप्शन है ए 300, बी 200, सी 470, डी 360। आपका सही जवाब है डी 360 भूत थे। कौन सा अमल करने से शैतान का मुँह काला होता है? आपका ऑप्शन है ए रोज़ा रखने से, बी नमाज पढ़ने से, सी सदका करने से, डी मिसवाक करने से। आपका सही जवाब है डी मिसवाक करने से शैतान का मुँह काला होता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कितने साल की उम्र में आसमान पर उठाए गए? आपका ऑप्शन है ए 36 साल, बी 40 साल, सी 63 साल, डी 33 साल। आपका सही जवाब है डी 33 साल की उम्र में आसमान पर उठाए गए। अहमद नाम सबसे पहले किसका रखा गया था? आपका ऑप्शन है ए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। आपका सही जवाब है ए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस खलीफा के दौर में वफ़ात पाई थी? आपका ऑप्शन है ए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका सही जवाब है ए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। क्या आप जानते हैं कि नींद में खर्राटे लेना किस चीज़ की अलामत है? आपका ऑप्शन है ए जादू होने की, बी बीमार होने की, सी दौलत आने की, डी मौत आने की। आपका सही जवाब है एक रिसर्च के मुताबिक खर्राटों से हमारी दिमागी सलाहियत ख़राब हो सकती है। किंग्स कॉलेज लंदन के माहिरीन ने खर्राटे वाले शख्स को ख़बरदार किया है रात में ऊंची आवाज़ से खर्राटे लेने से दिमाग को नुकसान हो सकता है। माहिरीन के मुताबिक बहुत सी परेशानी हो सकती है जैसे मोटापा, सांस में बीमारी। माहिरीन का मानना है कि ये खर्राटों की हालत दिमाग में खून के बहाव को कम कर सकती और ऑक्सीजन को महदूद कर सकती है। ऐसी दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आपको जल्द से जल्द मिले। शुक्रिया।